धर्म का रंग मत रंगो। धर्म का रंग अच्छा नहीं होता, प्रभु का रंग अच्छा होता है, प्रभु की भक्ति का रंग अच्छा होता है। धर्म में क्या रखा है? धर्म तो एक माध्यम है उस प्रभु तक पहुंचने का, लेकिन सबका अर्थ तो एक ही है, प्यार करो, प्यार बांटते चलो। हम लोग प्यार बांटने के अलावा सब कुछ करते हैं, लेकिन प्यार नहीं बांटते। ऐसा क्यों? हम धर्म को लेकर लड़ते हैं। ये कहां का नियम है? ना कोई हिंदू होता है, ना कोई मुसलमान होता है, ना कोई सिख होता है, ना कोई ईसाई होता है, ना बौद्ध होता है। सबसे पहले इंसान होता है। हम उस इंसान की इंसानियत को मारकर आगे बढ़ते हैं, अपने अपने धर्म का झंडा उठाकर। उन सब झंडों को गिराकर इंसानियत का झंडा ऊंचा उठाना है। इंसानियत, हम लोग शक्ति का आह्वान करते हैं, शक्ति को रूप दिया नारी का। नारी का अर्थ है शक्ति, लेकिन हम उस नारी का ना तो सम्मान करते हैं, ना ही उसके साथ अच्छा व्यवहार करते हैं। हम तो सिर्फ उसे भोग्य वस्तु समझते हैं। नहीं, फिर बहू होती है, फिर माँ होती है, फिर दादी होती है, नानी होती है। औरत के अंदर इतनी शक्ति है, इस पुरुष में उतनी शक्ति नहीं है। नारी सब कुछ अपने अंदर लेकर सारे कष्टों को झेलती रहती है, अपने अंदर संग्रहित करती है, और पुरुष शक्ति को लुटा देता है, इसलिए उसके पास शक्ति नहीं बचती। कभी दुश्मन बनकर अपनी शक्ति का हास करता है, कभी ईर्ष्या करके अपनी शक्ति का हास करता है, कभी अहंकार करके अपनी शक्ति का हास करता है। और नारी चुपचाप सहेजती रहती है। अगर नारी अपनी शक्ति का 10% भी ऊपर लेकर आए तो इस पुरुष का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। हमें नारी का सम्मान करना चाहिए, उन्हें यथा योग्य सम्मान देना चाहिए हमेशा से। व्यवहार में, बातचीत में नारी को कुछ नहीं चाहिए, उस सम्मान की भूखी है। उसको इज्जत दो, अंदर से इज्जत। नारी नारी माँ है, नारी दुर्गा है, नारी काली है, नारी सरस्वती है, नारी लक्ष्मी है, ये सभी कुछ तो देती है आपको। सम्मान करो, नारी का सम्मान करो, इसी में तुमकी भलाई है। अल्लाह को ही तू अर्पण।
अपने लिए तू सोचे धन्य धन्य नारी जीवन औरों को ही तू अर्पण अपने लिए तू सोचे ना माँ है कहीं तू बेटी प्रेमिका है कहीं पत्नी बहन सी प्रेमिका है कहीं पत्नी बहन सी जाने जब तुझे क्यों पूजे ना जाने जब तुझे क्यों पूजे जीवन औरों को ही तो अपने लिए तू सोचे ना माँ है कहीं माँ है कहीं तू बेटी जाने जग तुझे क्यों पूजे ना धन्य धन्य नारी जीवन इस जीवन के हर मौसम का आकर्षण रूप का दर्पण है तो चल के तो सारे दुनिया पे छाए के तो सारे दुनिया पे छाए सिमटे तो केवल मन में समा जीवित ये देवी खोए ना जीवित ये देवी खोए ना धन्य धन्य नारी जीवन औरों को अपने लिए तू सोचे तुझे नमन धन्य धन्य ना